स्वागत है आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल DTH प्लस मोबाइल सॉफ्टवेयर ट्रिक्स में। और आज की इस वीडियो में हम पानी वाली मोटर को रिपेयर करेंगे जो कि शॉर्ट होने के कारण काम नहीं कर रही है। पानी वाली मोटर को कैसे रिपेयर करा जाता है इसके लिए आपको मेरी वीडियो को ध्यान से देखना है। और जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।